स्लेज हथौड़ा वर्कआउट एक प्रभावशाली व्यायाम है जो आपके शरीर को मजबूत करता है, मस्तिष्क को ताजगी देता है और वसा घटाने में सहायक होता है। स्लेज हथौड़ा वर्कआउट में आप एक भारी हथौड़े का इस्तेमाल करते हैं जिसे स्लेज हथौड़ा कहा जाता है और इसे अलग अलग वर्कआउट में इस्तेमाल किया जाता है। यह व्यायाम आपके शरीर के विभिन्न हिस्सों को स्ट्रेंथन करने में मदद करता है, जैसे कि पेशियों, पेट, पैर। आपकी स्टेबिलिटी और बैलेंस को बढ़ाता है। यह स्टैमिना बढ़ाने और फुर्तीला बनने के लिए काफी विशेषकर वर्कआउट है।